पापा को ऐसे नहीं बोलते, ठीक है? मैं मुसलमान हूँ। तुझे क्या लगता है मैं धर्म देख के चोता हूँ? 50 साल की एज में भी ये एनर्जी है भाई। 72 1972 मेरे दादा गए थे 1971 में पंजाब, लेकिन उनको उर्दू बहुत अच्छी आती थी। अरे भाई गुजराती हूँ मैं। लेकिन मेरे दादा धर्म देख के भाई साहब तो महीप से भी रोस्ट कर दिया भाई। मुनव्वर ने उल्टा डायलॉग खुद ही मार दिया, उन्हीं का डायलॉग उन्हीं पे मार दिया।